हेलो गाइस, ये देखो ये बर्फ है और आज हम यहाँ पे मजे करेंगे। ये हमारे साथ है भाई साहब राहुल, जो हमारे पायलट है। और ये देखो रोड देखो यहाँ पे कैसे टेढ़ा मेढ़ा। देखो गाइस, और ये देवदार के पेड़ है सारे। देखो अच्छे लग रहे हैं, इसी बर्फ में जा रहे हैं। बाय बाय गाइस, मेरी फोटो मैं आपको दिखा देता हूँ। बाय बाय गाइस, कल मिलेंगे। नेक्स्ट ब्लॉग का इंतजार करें।